नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। आज हम जानेंगे यूनिट 2 डाटा एंट्री एंड कीबोर्डिंग स्किल के MCQ क्वेश्चन के बारे में, जो कि प्रायः एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ की फॉर पंक्चुएशन मार्क। पंक्चुएशन मार्क का मतलब होता है विराम चिन्ह। इसमें से कौन सा ऐसा की है जो कि विराम चिन्ह के अंतर्गत नहीं आता है। ऑप्शन ए में हमारा है कोमा। कोमा का यूज हम करते हैं। पीरियड का यूज भी हम करते हैं। सेमीकोलन का यूज भी हम करते हैं। अब बात रहा इक्वल साइन के बारे में। इक्वल साइन जो होता है वो दो वर्ड या फिर नंबर को जोड़ने के लिए कार्य करता है, इसीलिए यहाँ पंक्चुएशन मार्क नोट लिख रहा है, इसीलिए इसका सही आंसर होगा डी। और यहाँ पर आंसर आप देख सकते हैं डी दिया हुआ है। अब सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकेंड क्वेश्चन में है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एरो की। इसमें से हमें बताना है कि कौन सा की एरो की नहीं होता है। तो ए में टॉप दिख रहा है, बी में डाउन, सी में राइट, डी में लेफ्ट। हम सभी जानते हैं कि 4 एरो की होते हैं, तो इसमें से 4 एरो की में हमारा टॉप जो है वो नहीं होगा। तो इसका आंसर हम देख सकते हैं, इसका आंसर होगा ए, टॉप। अगला क्वेश्चन में है, विच ऑफ द फॉलोइंग ऑपरेशन इज नॉट परफॉर्म बाय माउस। मतलब माउस के द्वारा हम कौन सा ऑपरेशन इसमें नहीं करते हैं। तो ए में है लेफ्ट क्लिक। लेफ्ट क्लिक हम प्रायः किसी फाइल को क्लिक करने के लिए यूज करते हैं। राइट क्लिक का यूज हम किसी फाइल की प्रॉपर्टीज़ को जानने में क्लिक करते हैं। मिडिल क्लिक का माउस में यूज नहीं होता है, क्योंकि मिडिल क्लिक में स्क्रॉल बार होता है जिससे हम पेज अप एंड डाउन करते हैं। और डी में है डबल क्लिक। तो डबल क्लिक का भी यूज हम लोग करते हैं किसी फाइल को ओपन करने में। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, मिडिल क्लिक, क्योंकि माउस में मिडिल क्लिक का ऑप्शन नहीं होता है। अब देखते हैं चौथा क्वेश्चन। रैपिड टाइपिंग ट्यूटर में कौन सा फ्लोइंग ट्रू नहीं है। मतलब कि हम जब टाइप करते हैं तो उसमें कौन सा शो नहीं करता। ए में देखते हैं, ग्रीन लेटर डिनोट राइट इनपुट्स। मतलब कि जब हमारा इनपुट राइट हो तो लेटर ग्रीन होता है, ये सही है। येलो लेटर स्टैंड्स फॉर राइट इनपुट इन एक्स्ट्रा टाइम। जब हम एक्स्ट्रा टाइम देते हैं तो भी लेटर में येलो शो करता ही है। अब सी में है, रेड लेटर डिनोट रॉन्ग इनपुट विद इन टाइम। जब हम टाइप करते हैं तो कुछ गलत इनपुट होता है तो भी रेड लेटर शो करता है। अब रहा डी में, ऑरेंज लेटर इंडिकेट रॉन्ग इनपुट विद इन टाइम। मतलब ऑरेंज इंडिकेशन का कहीं भी हम यूज नहीं देखते हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी, ऑरेंज लेटर इंडिकेट्स रॉन्ग इनपुट विद द टाइम। आंसर हो जाएगा डी। पांचवा क्वेश्चन है, द लेसन कंट्रोल पैनल कैन बी यूज्ड फॉर। मतलब लेसन कंट्रोल पैनल का यूज हम किस लिए करते हैं। पहला ए, एनिमेशन, इसके लिए यूज नहीं करते हैं। बी, इनेबल या डिजेबल साउंड के लिए भी इसका यूज नहीं होता है। सी, प्लेन टेक्स्ट के लिए भी यूज नहीं करते हैं। लेसन कंट्रोल पैनल का हम लोग यूज करते हैं बैकग्राउंड के लिए, तो इसका सेंस हो जाएगा बैकग्राउंड। अब छठा क्वेश्चन देखते हैं, डाटा एंट्री का मेन पर्पस क्या होता है। मतलब व्हाट इज द मेन पर्पस ऑफ डाटा एंट्री। तो डाटा एंट्री का मेन पर्पस होता है, यहाँ 4 ऑप्शन दिया हुआ है। पहला, टू डिलीट डाटा। हमें जब डाटा एंट्री करना है तो इसे हटाने की तो कोई आवश्यकता होती ही नहीं, इसलिए ये आंसर नहीं होगा। बी, टू इनपुट डाटा इनटू सिस्टम। मतलब कि डाटा एंट्री का कार्य होता है सिस्टम में डाटा को एंट्री करना, मतलब कि बी आंसर यहाँ पर सही होगा। देखते हैं सी क्या है, डाटा प्रिंट करने के लिए अलग ऑप्शन होता है, कॉपी के लिए भी ऑप्शन अलग होता है। मतलब इसका आंसर हो जाएगा बी, टू इनपुट डाटा इनटू अ सिस्टम। अब देखते हैं 7वां नंबर, विच डिवाइस इज मोस्ट कॉमनली यूज फॉर डाटा एंट्री। मतलब डाटा एंट्री के लिए हम लोग कौन सा डिवाइस को यूज करते हैं अधिकतर। ए, मॉनिटर, नहीं, मॉनिटर में हम लोग स्क्रीन पे जो डिस्प्ले है वो देखते हैं। बी, प्रिंटर से हम लोग जो भी टाइप किया हुआ पेज है उसे प्रिंट आउट निकालते हैं। सी, कीबोर्ड, हाँ, कीबोर्ड का यूज करके हम लोग किसी भी
डाटा एंट्री का कार्य करते हैं। डी स्पीकर का हम जानते हैं यूज करते हैं सॉन्ग्स सुनने में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी कीबोर्ड। अब 8वां क्वेश्चन है, व्हाट डज एक्यूरेसी मीन इन डाटा एंट्री, मतलब डाटा एंट्री का एक्यूरेसी में क्या होता है। ए है फास्ट टाइपिंग, अगर हम फास्ट टाइपिंग करते हैं तो डाटा गलती होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। बी इंटरिंग करेक्ट डाटा अगर हम इंटर करते हैं तो ही हमारा डाटा एंट्री का एक्यूरेसी सामने आता है। सी डेटाबेस में एक्यूरेसी हो ये ज़रूरी नहीं है, प्रेजेंटेशन में भी एक्यूरेसी हो ये ज़रूरी नहीं है, मतलब इसका आंसर जो हमारा हो जाएगा डाटा एक्यूरेसी मतलब इंटरिंग करेक्ट डेटा, तो आंसर इसका हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, व्हाट इज़ द यूज ऑफ द कैप्स लॉक की। कीबोर्ड में एक कैप्स लॉक होता है जिसे प्रेस करने पर एक बत्ती जलती है, तो इसका हम यूज़ क्या करते हैं। ए में है टू टाइप नंबर टाइप करने के इसका हम यूज नहीं करते। टू टाइप कैपिटल लेटर, या फिर टू डिलीट टेक्स्ट, या फिर टू गिव स्पेस। हम सब जानते हैं कि टेक्स्ट को डिलीट करने के लिए अलग से कीबोर्ड में एक बटन होता है और स्पेस देने के लिए भी एक स्पेस बार होता है, तो इसमें हम लोग कैप्स लॉक का यूज करके कैपिटल लेटर से स्मॉल लेटर या फिर स्मॉल लेटर से कैपिटल लेटर करके यूज करते हैं। तो कैप्स लॉक का कार्य यही होता है, टू टाइप कैपिटल लेटर्स, आंसर हो जाएगा बी। अब आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, व्हाट इज़ द यूज ऑफ कंट्रोल+C। कंट्रोल+C का यूज हम लोग किस लिए करते हैं। ए ऑप्शन है पेस्ट के लिए, बी कट के लिए, सी कॉपी के लिए, या फिर डी अंडू के लिए। तो आइए हम जानते हैं, पेस्ट करने के लिए हमारा शॉर्टकट की होता है कंट्रोल+V, कट करने के लिए हम लोग का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल+X, अंडू के लिए हम लोग का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल+Z। तो ये हमारा सही हो जाएगा कंट्रोल+C, तो ये हमारा आंसर हो गया कंट्रोल+C नंबर। तो दोस्तों आज हमने टोटल 10 क्वेश्चन देखे यूनिट 2 का कीबोर्डिंग स्किल के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये आज का क्लास अच्छा लगा होगा। आप लोग भी अपने से कोशिश कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपके 10 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। धन्यवाद।